मम्मा अभी मम्मा पापा का हाथ पकड़ेंगी। मम्मा कह रही हाँ अभी आएगी ना तू पकड़ेगी। सोची क्या पकड़ोगी? पानी की आवाज आ रही है। अली इधर आओ तुम। कहीं से पानी आ रहा है, कहीं यहाँ नीचे से भी पानी कहीं से आ रहा है, ये जहाँ से आ रहा हो।